विधानसभा का सत्र चल रहा था। मुझे बोले विधायक जी क्या है, वो 4 दिन बाद आपको खुशखबरी सुनाऊंगा। बाहर निकल के बोले मेरे बोल रहे तो वो ज्यादा है करके देखो। हमने राजस्थान के मुख्यमंत्री से मांगी चीज। साथियों, 15 साल में किसी मुख्यमंत्री ने नहीं नहर निकालना तो दूर की बात, सोचा नहीं इस बात के लिए। हमने कहा हमारा लड़ाई, हमारा संघर्ष इस मुद्दे को लेकर के था सीएम साहब। हमारे 12 साथी 6 दिन गोरखा की टंकी पर चढ़े रहे थे। हमने लंबी लंबी पदयात्राएं की इस मांग को लेकर, हमने पड़ाव डाले इस मांग को लेकर, हमने किसान पंचायतें किए। आप हमारे तिरानी इलाके को नहरी करिए, उसकी डीपीआर की घोषणा चौथे दिन बजट में करवाई और 306 करोड़ की डीपीआर बनी और 200 क्यूसेक पानी का हुआ। मैं आज आपके बीच कह रहा हूं, राजस्थान की विधानसभा जस्ट पंचायत चुनाव के बाद फिर आएगी। उस विधानसभा में डीपीआर को पास करवाते हुए बजट तय करवाने का काम आपका बलवान करेगा। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं। मेरे हिस्से का पानी और भादरा का पॉइंट 17 आ गया। जो बाकी है, मैंने एक बार नहीं 3 बार राजस्थान की विधानसभा में आवाज उठाई है। मैं दावे के साथ कह सकता हूं, पिछले 5 साल के कार्यकाल में वसुंधरा कभी पंजाब नहीं गई, कभी डीपीएमसी की बैठक में नहीं गई, कभी वसुंधरा चंडीगढ़ मीटिंग करने नहीं गई। ये हमारी बात का दबाव था। हमारा मुख्यमंत्री 3 बार पंजाब होकर आया है। कोई 17 में बचा हुआ पूरा पानी हम लेकर के छोड़ेंगे, ये हमारा दावा है, ये हमारा आत्मविश्वास। साथियों, मैं दावे के साथ कहता हूं, मेरे दफ्तर में जब मैं विधायक नहीं था, चुनाव लड़ने के लिए जब हम गांव में सभा करने जाते थे, 9:30 बजे लोग आके खड़े हो जाते थे कि कुर्की रुकाइए, भूमि नीलामी रुकाइए। किसी का गलती से कोई नोटिस निकल गया अलग बात है। मेरे एमएलए बनने के बाद किसी की नीलामी और कुर्की का नोटिस घरों में नहीं आया। ये मैं दावे के साथ कह सकता हूं, ये हमारे संघर्ष का और आपके वोट देने का परिणाम। कौन बोला था विधानसभा में जनता के लिए कि किसान की भूमि नीलामी और कुर्की बंद करिए? हम बोले। साथी विनोद स्वामी कह रहे थे कि तुम गांधी के पानी का इतना क्या जिक्र कर रहे हो। अरे विनोद स्वामी, मैं बताऊं तेरे को कहानी क्या है। 5 विधायक रहे हैं, आजादी नहीं थी हिंदुस्तान में तब, पर इनके घर में मंत्री थे। अमर सिंह बनास जो मलखेड़ा के पास से गुजरती है, ये सिर्फ 4 किलोमीटर दूर है। 5 विधायक जिस गांव में रहे, सिर्फ इसलिए पानी नहीं पिलाया गांव को कि हम मलखेड़ा से पानी कैसे लाएं। ऐसी घटिया और नीची सोच के आदमी ने गांव को प्यासा मार दिया। तबे गांधी का जिक्र। सिर्फ 38 लाख रुपए में पाइपलाइन गई है। ये पंचायत समिति में 101 करोड़ 76 लाख रुपए पेंडिंग पड़े, इनसे खर्च नहीं हुए, आज पेंडिंग पड़े हैं। 2 रुपए इन्होंने 10% और 20% कमीशन खाया। इनके पेट में जो दर्द उतरा, वो दर्द इस बात का है कि बलवान नई बात कहां से ले आया, कमीशन नहीं ले रहा। आइए 500 सरपंच, 400-500 सरपंच बैठे। मैं सुभाष बेनीवाल से तो माफी चाहूंगा, मैंने इसके गांव में अभी तक 2 पैसे दिए, वो पास होके नहीं आए, ये लगा नहीं पाया। लेकिन 4-5 सरपंच बैठे हैं, इनके गांव में 20-20, 30-30 लाख रुपए। और एक बात और, मैंने किसी को खुश करने के लिए पैसे नहीं दिए साहब, जरूरत के अनुसार पैसे दिए। गांधी और चिड़िया गांधी में मेरा विधानसभा का सत्र चल रहा था। चिड़िया गांधी की महिलाएं कुहाड़ा लेकर के अवैध कनेक्शन काटने के लिए गई थी। ये खबर जयपुर के अखबारों में छपी थी। मैंने उसी दिन 26 लाख रुपए मान के दे दिए। सरपंच पाइपलाइन के गांव तक पहुंच गए। क्या बताऊं आपको कि मुझे आज तहसील में पेयजल पर आजादी के 70 साल बाद काम करना पड़ता है, जिसमें ये 5 बार विधायक रहे हैं। 5 बार इनके बताओ, इनके बाप, ये खुद और आज प्रधान रहे। जो काम हमने कहा था हम नया करेंगे, हम नया कर रहे हैं साहब। हम विधायक हैं, सुनीता पूर्व पंचायत समिति मेंबर रही। अभी साथी कह रहे थे कि उस ब्लॉक में सुनीता को चुनाव लड़वा दो। एक साथियों की चिट्ठी आई मेरी डायरी में कि राजेश को भाटी ब्लॉक से लड़वा दो। एक साथी ने कहा कि किसी नौजवान को लड़वा दो, आपके घर से लड़वा दो। नहीं, ये सारा घर मेरा है।
ये सारे मेरे घर के लोग हैं, ये सारे लोग मेरे घर के लोग हैं। सिर्फ सुनीता मेरे घर की मेंबर नहीं। मैं विधायक बनने के बाद इनके हिस्से में कम रहा, आपके हिस्से में ज्यादा रहा। मेरे घर से कोई, मेरे राशन कार्ड से कोई पंचायत का चुनाव नहीं लगे। मेरी तहसील के मेरे कार्यकर्ता साथियों, आप में से सरपंच बनेगा, आप में से पंचायत समिति का डायरेक्टर बनेगा, आप में से जिला परिषद का डायरेक्टर बनेगा, आप में से प्रधान बनेगा, आप में से प्रमुख बनेगा। मेरे घर के तो तुम सारे, तुम मर जाओगे, मैं राजी हो जाऊंगा। मेरा काम बटुआओगे, मेरे कंधे का बोझ भादरा से कम करोगे तो मैं राजस्थान की विधानसभा में बेरोजगारों के सवाल को लेकर, दलित के सवाल को लेकर, आदिवासी के सवाल को लेकर, पीड़ित के सवाल को लेकर, दबे गुजरे के सवाल को लेकर, कानून व्यवस्था के सवाल को लेकर, भारी और बीमारी के सवाल को लेकर राजस्थान की विधानसभा में जोरदार बोल पाऊंगा। मेरा वजन आप कम करोगे, आप पंचायत समिति का प्रधान बना लोगे, मेरा वजन आप कम करोगे तो मैं आपको अगले विधानसभा के सत्र में, भादरा में पिछली बार गवर्नमेंट कॉलेज के भवन की अनाउंस हुई थी, नौजवानों ITI कॉलेज या एग्रीकल्चर कॉलेज में से 100 का और दिलवा दूंगा अगले बजट। अगर आप मेरा वजन कम करोगे तो पेयजल की अभी 4 योजनाएं पास हुई। खेलड़ा की योजना, पानगढ़ वालों आपकी प्यास घर घर टूटी लगा के बुझाएगी। 27 करोड़ की योजना आपकी स्वीकृत होने जा रही है। आपकी 17 करोड़ डुंगराना वालों, डुंगराना वाटर से जितने गांव में पानी जाता, 17 करोड़ रुपए आपके और पास हो रहे हैं। मैं आपको कहना चाहता हूं, मेरा 1 साल का कार्यकाल और गांव गांव, गली गली, ढाणी ढाणी में पानी की कमी नहीं छोड़ेगा मेरा 1 साल का कार्यकाल। अभी भी हमने अभी तक भी एक पिकअप मां पाइपा मलगा बुलवान पकड़ी ग्रुप के गम बाई बड़ो कालियो सूट पे लिखे के दसिक मुखमेर पर जाए, अमर सिंह ब्रांच पर जा। आज कालियो सूट गांव गांव, गली गली में, एक गांव दूसरे गांव में जान लाए रहे, देखो शुद्ध पानी पुगाओ वो। और वह सूंड में विधायक टोटका बोकरे क्या लगता है, टोटका काट लेता इस बात की तकलीफ। देखो नया रास्ता कोई पाड़ता, साथी मंगेश ने बता दिया, हालांकि ये प्रशासनिक बात है, भाषण में नहीं बतानी चाहिए, ये नहीं बतानी चाहिए थी बात। एसडी में क्यों नहीं आ रहा, थानेदार क्यों नहीं आ गया, तक तो आ गया एसडी में, ये चलाऊंगा मैंने ल्यान दो मेरे हिसाब मुझे तो न्यू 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 नाच के आ रहे, हाँ विधायक जी मैं करूंगा काम, वो ऐसे आपकी राज को काम है, आपकी लगाओ अन्य मनरबाज मर के भी जोड़ना है। थानेदार कम चाहिए कि ज्यादा चाहिए, किसे खाना ना दे जाके चला जाओ। मेरी पार्टी को कोई कार्यकर्ता खाना के खड़े कोई पावे, खाना में भीड़ संभड़ की तो छप्पो मार दो। तीनों थाना की पुलिस थाने लोगों की जेब पार्टी बोला दे जे पार ले अब हम बेरों पर जाके कोई काम दे ना मिले तो मेरे ख्याल में तो शिकायत आई। तो मैं कहना चाहूं साथियों, आप सब साथियों को इस बात का अंदाजा रहना चाहिए कि कानून व्यवस्था आज मेरी तहसील में मेरे एमएलए बनने के बाद कोई ऐसा बड़ा दंगा, कोई ऐसी बड़ी घटना नहीं हुई जिसका हमारे पास तोड़ ना हो। कोई ऐसी वारदात नहीं हुई जो हो तो गई पुलिस पकड़ ना पाई और पुलिस लाचार। जो छन्नी का मामला हुआ था, हमारे मित्र के बहनों को मार दिया गया। निरानगांव में लोग टावर पर चढ़ गए, बोले मुलजिम पकड़ो। मुलजिम बहुत शातिर था, फोन के नंबर बदल के दूसरी जगह रहने लग गया। पुलिस से ज्यादा सक्रियता हमारे साथियों ने दिखाई, हमने दिखाई। मैंने पुलिस को फोन करके कहा फलानी जगह
उस थाने में पकड़ा गया, लाओ ला ले आए, जेल में है। मैं आप सब साथियों को कहना चाहता हूं, मैं फतेह के साथ कह देता हूं, मेरा कोई साथी 82,000 वोट आए, मेरा कोई साथी 2 नंबर का धंधा नहीं करता। मैं फतेह के साथ कह सकता हूं कि आज तहसील में 3 राशन डीलर सस्पेंड हुए थे। एक एसडीएम तो मुझे इसलिए भेजना पड़ा कि उसके ज्वाइन करते मैंने उसको कहा था कि तुम राशन के डीलर को पास नहीं बिठाओगे। उसने उस डीलर को पास बिठाया। मैंने फिर समझाइश करवाई, एक साथी को भेजा कि उस एसडीएम को समझाओ इस डीलर को पास न बिठाए। बैठना बंद नहीं हुआ, उन्होंने बिठाना बंद नहीं किया। मैंने डीलर को तीसरे दिन सस्पेंड करवा दिया और लोगों ने ये कहा ये सरदार गिडिया का एक साथी आया होगा, फोन सुनना मेरे सामने गिरा, ये फोन पर मेरे साथ आले वाले करता था रात को। बोले भाई जी थे कितने मैंने सस्पेंड कर दिया कि पावड़िया होता। मैं कह कोई मानस तो देख कागजी तो देख के नहीं कनक खाई ये सस्पेंड क्यों कि कोई व्यक्ति थोड़ी मोस नहीं है। मैंने एक दिन पकड़ाए कागजी हो गए मानस की खाई दिया, मानस पक्को है के क्या पक्को है चे किसी में नहीं अगले दिन बड़ा बड़ा तो फिर अभी नहीं तो बोले पुटो बाहर हो जाओ, बाहर हो जाएगा तो बाहर हो जाएगा, विनोद भाई जी बाहर हो जाएगा। हमारे पेट में तो दर्द वही हो झुकने तो बच्चा धीरे बाल एक बात पूछ लेते थे काबिलियत दिखाई हल 50 स्मृति के नाम की। अरे 50 स्मृति 2 वीडियो भ्रष्टाचार का पकड़ेगा। हल 50 स्मृति के नाम की हर वो ना वीडियो देखो 2 शब्द बोलने रंगे हाथ पकड़े गए पीछा दिन को हर एडी पकड़े गए हर सरपंच आज का लोगों ने जे पार्टा पकड़े गया बाप रेसीडी की कार्रवाई चालू है। पंचायत समिति के नाम की भाइयों अगर आपकी लड़ाई भ्रष्टाचार के खिलाफ है और जैसे विधानसभा चुनाव में भ्रष्टाचार के खिलाफ मेरे साथ खड़े थे वैसे के वैसे खड़े हो तो सारे सरपंच जिताओ, सारे ब्लॉक मेंबर जिताओ और सारे जिला परिषद मेंबर जिताओ। काम मुझे कहते दोनों स्वीकृति में दिलवाता जाओ। पंचायत समिति बनाओ और ये मुंह से फोन करके कह देना कि हमारे गांव में एक चीज बननी चाहिए, अगर स्वीकृति का कब्जा आपके हाथ में होगा। अभी तुम सीखे 1 साल में अभी मेरे साथी का फोन आया कि आपके एमएलए साहब सबसे ज्यादा स्वीकृतियां निकल गई और विधायक आपसे पीछे। इनका मैं तो नया हूं, पहले बार विधायक बना, सीख रहा। साथियों अगर आप पंचायत समिति, जिला परिषद, सरपंच और वार्ड पार्टी के जिताते तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं जो जनप्रतिनिधि विधानसभा चुनाव में के लिए विधायक बनाया था मैं तो आज भी निगाह संघर्ष पर रहती। ऊपर बैठना नीचे बैठना मेरे लिए ना तो मुद्दा पहले था और ना ही मुद्दा आज। ऊपर नीचे बैठने की कोई कथा नहीं होती। हम जिस तबके से, जिस समाज से, जिस गली से, जिस मोहल्ले से, जिस घर से निकल के आए, जिस खेत और खलियान से निकल के आए, सिंह के पोते जय चौधरी से मिला था भी 5-7 रोज पहले। वो मेरे को नुक्ता दे के गया था कि आप उत्तर प्रदेश आओ, फसल बीमा पर बात करें। गुजरात का किसान ये फोन करके कहता कि फसल बीमा पर बात करने के लिए आप हमारे पास, हमारे साथ आओ। मेरा तो सौभाग्य कि मैं आपकी बात करने के लायक बना। हमने चुनाव के बाद रामगढ़ में 2 समीक्षा बैठक की। आज भी हमारे साथी विनोद हुआ करवाने के लिए मेरा एक साथी साथ जाता। मैं तो कहता हूं ये हमारी जन सेवा थी, हम इस जन सेवा को कायम रखना चाहते। साथियों हमारी राजनीति में नहीं तो पहले हमारी ये बात हुई थी कि मैं माल खाऊंगा तुम भी माल खाना। ये माल खाने के खिलाफ तो हमारी लड़ाई थी। मैं तो आज फिर बोल रहा था मेरी बात कीजिए, कोई पंचायत समिति मेंबर बने, कोई जिला परिषद मेंबर बने, कोई सरपंच बने तो शायद जिस तरीके से 12 महीने में किसी साथी ने मेरी जेब पालने के लिए मुझे मजबूर नहीं किया जनता की जेब पालने के लिए, आगे भी मेरे पार्टी से बनने वाले जनप्रतिनिधि इतने संयम और हौसले और दिलदारी वाले होंगे
जो जनता की जेब पाड़ने के लिए जनप्रतिनिधि नहीं बनेंगे, जनता की मदद करने के लिए जनप्रतिनिधि बनेंगे और जनता उनको जनप्रतिनिधि जिता देगी, मेरा विश्वास। साथियों, यही तो परिवर्तन लाना था, यही हमारी परिवर्तन था, यही हमारी लड़ाई थी कि हम चीजों को पारदर्शी करें। एक दिन मैं गांव को भाषण दे रहा था, मैंने बताया उस समय तक तनख्वाह सिर्फ 1,65,000 थी। मैंने बताया मेरे को इतनी तनख्वाह मिलती। दूसरे साथी ने गाड़ी में बैठते मेरे को कहा अरे साहब ये चीज बताने की आपको कोई जरूरत नहीं थी। मैंने कहा नहीं, गलत बात, गलत बात। मेरी आमदनी क्या है अगर मैं बताऊंगा नहीं तो एक रिश्तेदार ने मुझसे सवाल किया कि अब तो विधायक बन गए, आपको किस चीज की जरूरत है, 5-10 लाख दे दो। मुझे 2 लाख रुपए तनख्वाह मिलती, बढ़ने के बाद 1 लाख रुपए तेल का हिसाब है। 3 दफ्तर कमरे जयपुर में, भागरा में और घर में। तब मेरी आमदनी वही है जो पहले थी। फर्क इतना है कि 12 महीने में चुनाव आपने लग करके लड़ाया था, चुनाव बाद जो कर्जा हो गया वो कर्जा दफ्तर में अभी भी कायम है। आज भी मैं दोहराना चाहता हूं मेरी बात, मेरी कोई नियत नहीं है कि मैं लोगों की जेब पाड़ने वाली राजनीति करके और मेरा कर्जा उतार लूं। मैं तो वही कर्जे में राजनीति की थी, मैं तो सीधे साधे घर का आदमी था। लोगों ने मुझे चुनाव लड़ाया, मैंने मेरी बैलेंस शीट हमेशा जनता को बताई, मैं तो यूं चलता हूं। आज भी मुझे गर्व है कि मुझे किसी प्रकार का ये लालच नहीं आया कि मैं किसी के आगे हाथ मार दूं। चुनाव से पहले, चुनाव के बाद एक गिनती आई थी मेरे परलिका में, वो उसके घर में गए थे बाजीगर साहब के, उन्होंने डाली थी, मैंने सोनू को दे दी जो गीत गाया था तेरी लहर कसौटी से। दूसरी गिनती है गेहूं वाली आई, बा कोई और गीत गाओ वो भेज देती वो उसके विनोद स्वामी को दे दी। तो आप कह जंजीर चाहे बनने की होता है, लोहे की गुलाम बना दे तो जिंदगी जूट की रगड़ दिए नहीं और भी डाले। इतनी आमदनी है भाई, मेरी तो आमदनी है कि मैं तो फोन आप किराने करे आज दिन वो तय करने के बैंक में सूचना हुई। बाकी भी तहसील में मैं कैसा फिर फोन को नहीं कर पायो। मैं तो आएगा फोन चकू मौके पर नहीं चके जा तो बैंक पोल को 2 फोन रखू तो सिराने हाथ में 24 घंटा मेरे करने रहा। धन्यवाद दोनों जो दिन संपूर्ण हो, मैं बाद में दोनों फोन मेरे करने रहा। मैं तो कभी कम कोई चीज छुपाई नहीं। मैं चाहूं आ राजनीति आगे बढ़ानी चाहो तो भैया गांव जाके धक्का लोग पर 1,82,000 वोट दिया वाले घर गए थे बाकी के साथ जाओ। और ये 5 साल देखो, देखना 5 साल राजनीति नहीं सिर्फ भागना की बदले, आप मेरी पंचायत समिति बनाओ, राजस्थान की राजनीति बना के दिखाएंगे। राजस्थान की राजनीति कमजोरी नहीं किसी प्रकार।